नवंबर खत्म होने को है। 3 ऑल्टकॉइन्स मिस यू टू रिग्रेट होगा। रिपोर्ट से नवंबर 2025 में क्रिप्टो मार्केट 10 से 20% तक जा सकता है, बिटकॉइन ईटीएफ इनफ्लोज और ऑल्टकॉइन रोटेशन से। बिटकॉइन कंसोलिडेशन में है, लिक्विडिटी ऑल्टकॉइन्स को शिफ्ट हो रही है। देखते हैं 3 ऑल्टकॉइन्स जिनमें मोमेंटम है। 1 सोलना अभी $185 यूएसडी। अगर 203 से $215 जोन टूटा तो $230 प्लस तक रैली पॉसिबल। To Avalanche price $22 USD, breakout पे target 28 से $30. 3 Polygon low price zone में entry, momentum बना to $0.30 USD possible. ये coins hype नहीं, fundamentals strong है। Investment में timing important है। किस coin में believe करते हो? Sol, Avaxia-matic? Comment करो। Daily AI plus crypto updates चाहिए? सब्सक्राइब करो क्रिप्टोशाला को। कल फिर मिलते हैं। स्मार्टली ट्रेड करो।